मारुति वालों ने क्या कर दिया, शाम को हमें कॉल आता है कि आपकी गाड़ी रेडी हो चुकी है। फिर जल्दी से मारुति के शोरूम पहुंच के पेपर वर्क कंप्लीट करके हमें हमारी गाड़ी मिल जाती है, क्योंकि इन लोगों ने बिल्कुल नई जैसी चमका दी। फिर मैं गाड़ी लेके निकल जाता हूँ अपने घर की ओर।